This is your English class and I hope you all are fine at your home. So today we are going to do naming words. Okay, today we are going to do naming words. It is very interesting topic. Okay, tell me what are naming words? Naming words hote kya hain? Naming words are name of any person, name of any place, name of anything and name of any animal. Okay students, name of any person, name of anything, name of any place and name of any animal. These are naming words. This is what? This is a whiteboard. This is a whiteboard. This is also a naming word. And this is a marker. Yes, marker is also a naming word. My name is Anu. My name is Anu. So, Anu is also a naming word. Okay? समझ में आया बेटा? किसी भी name का, किसी भी person का name, place का name, thing का thing, any animal name are called naming words. इन सबको हम कहेंगे नेमिंग वर्ड्स. किसी का भी नेम, आपका नेम, मेरा नेम, मम्मा का, पापा का, सबका नेम क्या है? नेमिंग वर्ड्स. यस. एंड एनी प्लेस, कहाँ, जहाँ भी आप रहते हैं, घोड़ा कला, पटौदी, हेली मंडी, वट एवर, कहीं पे भी रहते हैं, इट्स वो भी क्या है? एक नेमिंग वर्ड. वो प्लेस हो गया, प्लेस का नेम हो गया. स्कूल कहाँ है आपका? घोड़ा कला में. तो घोड़ा कला इज ऑल्सो अ नेमिंग वर्ड. ओके. स्कूल, स्कूल इज अ प्लेस. प्लेस वहां पे पढ़ने जाते हैं आप, तो स्कूल इज ऑल्सो अ नेमिंग वर्ड. योर हाउस, घर में रहते हैं आप, तो इट्स ऑल्सो अ नेमिंग वर्ड. ओके स्टूडेंट, अंडरस्टूड? सो स्टूडेंट, दिस इज अ वन टेबल. इन दिस टेबल वी विल एड, वी विल राइट पर्सन नेम, प्लेस नेम, थिंग एंड एनिमल. इससे आपको क्लियर हो जाएगा. ओके स्टूडेंट, सो टेल मी एनी पर्सन नेम, लाइक माई नेम. आई एम राइटिंग हेयर माई नेम. सो माई नेम इज अनु. यस. और एनी बॉय, एनी गर्ल, यू आर राइटिंग हेयर मदर, फादर, लाइक दिस. ओके. तो हेयर आई एम राइटिंग माई नेम. इधर आप कुछ भी लिख सकते हैं, बॉय, गर्ल, अंकल, आंट, एनीथिंग, ग्रैंडफादर. तो दीज आर द पर्सन नेम्स. यस. सो नाउ प्लेस. प्लेस इज अ स्कूल. यस. योर हाउस, हॉस्पिटल, दिल्ली, गुड़गांव, कोलकाता, दीज आर द प्लेस नेम. सो वी आर राइटिंग हेयर स्कूल. स्कूल इज अ प्लेस. यस, स्कूल इज अ प्लेस. तो वी आर राइटिंग हेयर स्कूल. Now thing, thing, pen, pen भी एक thing है. Yes, pen. Okay student. Now next is any animal name like dog. Yes, dog. Okay. So here क्या लिखा है बेटा? Person की जगह we are writing here person name. हम लिख रहे हैं person name. Place, school, thing, pen and animal is a dog. Okay. Now another example, person like uncle. Okay, uncle. Now next is place, market. Market is also a place. Market. Okay, thing. Tell me, this fan is also a thing. Fan is also thing, door, and pencil, your pencil. So we are writing here, I am writing here, pencil. Okay, and animal, I am writing here fish. Okay, fish. Person, place, thing and animal. Okay, now next is boy. Yes, park. Yes, park. Okay, park.
bench. Yes, bench. Cat is an animal. Okay, student, understood? Boy, park, bench, cat. Okay, these are the example of person, place, thing and animal. I hope you all have understood. बेटा आप सभी को समझ में आ रहा होगा. Yes. So if you have any doubt, then you can ask in your doubt session. So now we will do our next exercise related to naming words. Let's try number 8. Okay. So students, naming words are done. So here are the parts of naming words. That is common noun and proper noun. Okay, common naming word and proper naming word. Common, like just you can say boy, any girl, any sir, any ma'am. Yes, you can say like this. These are the common noun. Common means koi bhi boy kehte hain. Jaise just like me, ki main ye kehti hu ki yes, he is a very good boy. Yes, he is a very good boy. So it is a boy is a common noun. Boy is a common ho gaya beta. And agar main kisi bhi specifically kisi ka name leti hu, like Disharya is a very good boy. Yes, so it means special name aa gaya kisi student ka. Disharya is a special name, means proper name aa gaya kisi bacche ka. So it is of proper noun. Boy ka name de diya, like Disharya. Yes, Disharya, spelling is wrong. Disharya, like now girl. Yes, kisi bhi, yes, she is very intelligent girl, she is very sweet girl, like Ashi is very good girl, Siddhi is very intelligent girl. Yes, so these are the proper name of any girl. Yes, तो इट इज, ये कौन से टेबल में आएगा हमारे, प्रॉपर. ओके, लाइक बॉय में हो गया किसी स्पेशल नेम, किसी बच्चे का हमने किसी बॉय का नेम लिखा है. ऐसे ही किसी गर्ल इज अ कॉमन, बट अगर स्पेसिफिकली किसी का नेम आ गया तो हम क्या लिखेंगे, यस yes, उस गर्ल का नेम. यस, हेयर इज, आई एम राइटिंग हेयर आशी, सिद्धि, एनी मीन एनी नेम. अब ऐसा मत सोचिएगा मैंने इन बच्चों का नेम लिखा है तो आप ये सोचेंगे कि नहीं. आई एम गिविंग यू ओनली एग्जाम्पल, मैं सिर्फ आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ. ओके स्टूडेंट्स, नाउ एनी टीचर, किसी भी टीचर का, यस की शी इज वेरी गुड टीचर, अगर किसी का नेम लिख देते हैं कि यस दैट मैम इज वेरी गुड, किसी भी टीचर का नेम लिख देंगे तो इट इज वो कौन से उसमें आ जाएगा, प्रॉपर नेम में. ओके, और कॉमन नेम क्या हो गए, लाइक बॉय, गर्ल, एनी बॉय, एनी गर्ल, एनी सर, एनी मैम. और किसी भी स्पेसिफिकली किसी का नेम मेंशन कर देंगे तो इट इज कॉल्ड प्रॉपर नाउन. ओके, किसी भी कंट्री का नेम लिख देंगे कि यस इंडिया इज वेरी गुड कंट्री, तो इंडिया का स्पेसिफिकली नेम आ गया ना, तो इंडिया इज अ प्रॉपर नाउन. अगर कंट्री हो गया कि यस इट इज वेरी गुड कंट्री, तो कंट्री इज इन कॉमन नाउन, वो कॉमन नाउन हो जाएगा. ओके स्टूडेंट्स, अंडरस्टूड डिफरेंस बिटवीन कॉमन नाउन एंड प्रॉपर नाउन. कॉमन मीन्स कोई भी, एनी नेम, एंड प्रॉपर मीन्स जहां स्पेसिफिकली हम किसी का नेम मेंशन करते हैं, लाइक दिल्ली इज द कैपिटल ऑफ इंडिया, दिल्ली इंडिया की कैपिटल है, तो दिल्ली क्या हो गया, प्रॉपर नाउन. ओके, अंडरस्टूड, नाउ वी विल डू, लेट्स ट्राई 8. So students, we have done that naming words, common naming words and proper naming words. Now this exercise, let's try 8, is depends on common naming words and proper naming word. This is let's try 8 on page number 23. So in this exercise, underline the common naming words. Underline the common naming words. जो common naming words हैं उनको आपको अंडरलाइन करना है, एंड सर्कल द प्रॉपर नेमिंग वर्ड्स इन दीज सेंटेंसेस. वन हैज बीन डन फॉर यू, एक आपके लिए उन्होंने ऑलरेडी कर रखा है. लाइक फर्स्ट इज, लास्ट संडे वी वेंट टू द जू.
तो इन दिस सेंटेंस कॉमन नाउन इज, कोई स्पेसिफिक जू का नेम नहीं लिखा है कि हम उस वाले जू में गए थे. यस, इन दिस सेंटेंस वी वेंट टू द जू, हम जू गए थे. तो अंडरलाइन द जू. एंड संडे, संडे इज अ स्पेसिफिकली संडे मेंशन किया है, तो इट इज अ प्रॉपर नेमिंग वर्ड. तो सर्कल द संडे. सो नाउ नेक्स्ट इज द पोस्टमैन हैज ब्रॉट अ लेटर. तो इन दिस सेंटेंस व्हाट इज कॉमन नेमिंग वर्ड, व्हाट इज कॉमन नेमिंग वर्ड, इट इज अ लेटर. यस, लेटर इज अ थिंग. लेटर, लेटर को आप अंडरलाइन करेंगे. एंड पोस्टमैन, पोस्टमैन इज ऑल्सो व्हाट कॉमन नेमिंग वर्ड. पोस्टमैन, कोई भी नेम नहीं आया पोस्टमैन के साथ कि यस मिस्टर नटवरलाल, मिस्टर श्यामलाल इज अ पोस्टमैन. In this sentence, they are writing simply postman. So it is a common noun. So underline it. Okay. Now next is, but beta remember that one thing ki proper noun always kya hote hain? Start with a capital letter. Proper naming word start with a capital letter always. Okay. So now next is C. We had bread and cheese for breakfast. We had bread and cheese for breakfast. So in this sentence, no any proper naming word. कोई भी proper naming word नहीं है. तो in this sentence, what are common naming words? That is bread, bread. कोई भी स्पेसिफिक नेम मेंशन नहीं है कि कौन से ब्रांड की ब्रेड है. यस, हार्वेस्ट की, अमूल की, एनीथिंग. एंड चीज, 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 चीज इज अ प्रॉपर, सॉरी, कॉमन नाउन, कॉमन नेमिंग वर्ड. एंड ब्रेकफास्ट, ब्रेकफास्ट इज अ ऑल्सो breakfast is also a common noun. Now next is D. Amma has made crispy dosas. Amma, specific name aa gaya beta. So it is a what? Sorry. It is a proper noun. Amma. Amma ka? अम्मा आ गया अब इसमें. अम्मा हैज मेड क्रिस्पी डोसास. डोसास क्या हो गया? कॉमन नेमिंग वर्ड. नाउ नेक्स्ट इज देयर इज अ गोट इन द फील्ड. देयर इज अ गोट इन द फील्ड. तो गोट इज अ एनिमल नेम. यस, गोट इज अ एनिमल नेम. इट मींस इट इज अ कॉमन नेमिंग वर्ड. Common naming word, goat. Next is field. Field is also common naming word. Okay, students? So, students, now our next sentence is Vasu and Prabhu are identical twins. So, in this sentence, here are the names of two kids like Vasu. First name is Vasu and Prabhu. These are the names of kids. बच्चों के, दो बच्चों के नेम है. तो इट मीन्स दिस इज अ प्रॉपर नाउन. यस, कोई भी पर्सन का नेम आ गया है तो इट इज अ सॉरी प्रॉपर नाउन. एंड कॉमन नाउन इज ट्विंस. कॉमन नाउन इज ट्विंस. तो इट इज अंडरलाइन इट. ओके, नाउ नेक्स्ट इज Millie plays with her sister. Millie. Millie is a name of any girl. Millie is a name of any girl. So, circle the Millie. Okay. Millie is a proper noun. And sister. Sister is a common
नेमिंग वर्ड. ओके, तो अंडरलाइन इट. नाउ नेक्स्ट इज इंडिया इज अ ब्यूटिफुल कंट्री. इंडिया इज अ ब्यूटिफुल कंट्री. इंडिया इज अ नेम ऑफ कंट्री, आर कंट्री. इंडिया इज आर कंट्री, हमारी कंट्री है इंडिया. इंडिया, सर्कल द इंडिया. एंड व्हाट इज कॉमन नाउन, व्हाट इज कॉमन नेमिंग वर्ड इन दिस सेंटेंस, इट इज कंट्री. सो अंडरलाइन द कंट्री. नाउ नेक्स्ट इज, सो नेक्स्ट इज, सो स्टूडेंट्स नाउ नेक्स्ट इज माय अंकल वर्क्स एज अ लॉयर इन नागपुर. माय अंकल वर्क्स एज अ लॉयर इन नागपुर. सो अंकल इज अ व्हाट, अंकल इज अ कॉमन नाउन, तो अंडरलाइन इट, कॉमन नेमिंग वर्ड. अंकल इज अ कॉमन नेमिंग वर्ड, सो अंडरलाइन इट. नाउ नेक्स्ट इज लॉयर, व्हाट लॉयर, लॉयर इज अ कॉमन नेमिंग वर्ड, सो अंडरलाइन इट. नेक्स्ट इज नागपुर, नागपुर इज अ प्लेस, किसी प्लेस का नेम है, सिटी का नेम है, तो सर्कल द नागपुर, सर्कल द नागपुर. नाउ लास्ट इज रवि हैज अ पैरेट कॉल्ड पॉली. रवि के पास एक पैरेट है, क्या है उसका नेम, पॉली. तो रवि इज अ स्पेसिफिक नेम ऑफ एनी बॉय, तो इट मीन्स रवि इज अ प्रॉपर नेमिंग वर्ड, सो सर्कल इट. एंड पैरेट, पैरेट इज अ वर्ड, बट इट इज कॉमन नाउन, अंडरलाइन इट. एंड पॉली, पॉली इज अ नेम, सो सर्कल द पॉली. ओके स्टूडेंट्स, अंडरस्टूड? सो दीज आर वेरी इंटरेस्ट, दिस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक, नेमिंग वर्ड्स. ओके, नेम ऑफ एनी पर्सन, प्लेस, एनी थिंग, एनी नेम ऑफ एनी एनिमल इज कॉल्ड नेमिंग, नेमिंग वर्ड्स. सॉरी, तो दीज आर द कॉमन नाउन एंड प्रॉपर नाउन आर द पार्ट्स ऑफ नेमिंग वर्ड. कॉमन नाउन मीन्स एनी कॉमन नेम ऑफ एनी पर्सन, प्लेस, थिंग. एंड प्रॉपर इज एनी स्पेसिफिक एनी नेम ऑफ एनी पर्सन, एनी प्लेस एंड थिंग एंड एनिमल. कॉमन का क्या हो गया बेटा, कोई भी कॉमन नेम लाइक बॉय, गर्ल, अंकल, आंट, दीज आर द एग्जाम्पल ऑफ कॉमन नाउन. एंड प्रॉपर मीन्स किसी भी स्पेसिफिक थिंग, किसी भी प्लेस और किसी भी पर्सन, कोई भी एनिमल के पर्सन का स्पेसिफिक नेम मेंशन करना, इट्स कॉल्ड प्रॉपर नाउन. सो स्टूडेंट्स, आई होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड दिस सेशन, दिस क्लास एंड नेमिंग वर्ड्स. सो दैट्स इट फॉर टुडे. वी विल मीट इन आवर नेक्स्ट क्लास. गुड बाय.